नमस्कार। आसंतु आज आमे सुखिला काश तार कारण और लक्षण एवं होमिओपैथी चिकित्सा विषय रे आलोचना करिबा। सुखिला काश विभिन्न कारण होता है जथा भाइरल इन्फेक्शन, डस्ट एलर्जी, आस्थमा, पोस्ट नाजल ड्रिप, ड्राई एयर, केमिकल्स, ब्रोंकाइटिस एवं केतेक औषध सेवन कारण होता है। सुखिला काश हेले रोगीर गलारे किछि लागिथिबा भली रोगी अनुभव करे। छाती चिपी हेला भली लागिबा और काशी काशी गला छिड़ी जिबा। सुखिला काशरे काश हुए अथच कफ पड़ी न थाए। सुखिला काशर सफल होमिओपैथी चिकित्सा करी हुए। एही काश पाई नॉक्सबम 200 खाली पेटरे सकाळे और संध्यारे 2 टोपा लेखा एवं ब्राउनिया 200 द्विपहरे और राति रे 2 टोपा लेखा खाली पेटरे सेवन करबा उचित। एथि सहित होमिओपैथी कफ सिरप भी नहीं पारिबे। एही मेडिसिन सेवन द्वारा सुखिला काशर मुक्ति मिलता है। ध्यान देवे जेकोसी औषध सेवन करने पूर्व जड़े अभिज्ञ डाक्तर परामर्श नेबा जरूरी। धन्यवाद। यही औषध को सेवन कर सुस्थ होता जड़े रोगी कौन कौशल शुणा। गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग सर आपन नाटा कौन? डी अरुणाचल। कोड रहउछन सर? बरहमपुर। कौन करंती? मैडम लेक्चरर अछि। देह पा खराब पड़ले मेडिसिन नियंती ना नहीं? हां निये। को मेडिसिन ऊपर बेसी ट्रस्ट करंती? ट्रस्ट तो आगे एलोपैथिक ऊपर करथली। ओके। किंतु अबे मते ड्राई कफ हेबाटो से अभिषेक दास जने डॉक्टर से मते दुईटा देले नॉक्सबम 200 आ ब्रायनो 200 जोटा कि अल्टरनेट करी सदाल खाइली कोइटा बहुत भल अछि। आ कफ नाही? आगे ना आव पे नाही पूरा भले से एलोपैथी खाइथले भल होतला हजर होतला भल होतला इंद होतला किंतु होमिओपैथी खाइला परे टोटली क्योर अछि किछ मसाला मला किछ असुविधा नाही। के दिन खाइले सर मेडिसिन? गोटे 7 to 8 डेज खाइली सकाळी पूरा भल लागिला। ताले मेडिसिन ऊपर आपन कोन कहबे होमिओपैथी मेडिसिन ऊपर? होमिओपैथी तो बेस्ट मुझे मोर पर्सनल एक्सपीरियंस के बारे में होमिओपैथी बेस्ट मो एटलीस्ट दिस इज माय ओपिनियन बेस्ट से डाला आ होमिओपैथी यूज कले बहुत भल मजे लोक मान कहि एलोपैथी रे साइड इफेक्ट्स थाए कि होमिओपैथी तो साइड इफेक्ट्स नहीं ऑब्वियसली सेटा का प्रिफर करिया उचित। थैंक यू सर। ओके।